you have not shown any time that you have always supported us, and on behalf of our institute and on my own behalf, once again thank you for your valuable time and valuable words. Yeah, this is my pleasure. Thank you, sir. I would request Professor S.K. Awasthi, former director BIT Jhansi, who has always been involved with us in academic or all administrative activities, and mentor us. Rather, he is not mentoring only to one or two person. He is mentoring the whole institute. I request Professor S.K. Awasthi, sir, for your inspirational words, sir. Over to you, sir. Thank you, Madam Shahnaz. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Professor Arvind Kumar, Honorable Vice Chancellor, RLB CAU Jhansi, Professor V.K. Tyagi, the Director of the Institute, the Dr. Shahnaz Ayub, the Dean, R&D BIT, first, and the students of BIT who have joined this webinar. At the outset, I would like to thank the organizers again for giving me an opportunity to share some of my views in the valedictory function of this webinar that we had, which was basically on mental well-being and emotional well-being. So, I just straight may come on to the topic. Well, when we talk about the mental well-being, see, everybody wants to be in a state of mind where he has mental peace, where least disturbances are there, where there are no swings of mood, where there is no aggression, where there is no depression, and all these things, they are not there. That is basically the state which one wants to always have. Now, how can we have that? Say, it is basically, you know, it all depends on circumstances through which we pass, the stages at which we are, and so there cannot be a time when there would be no problems. Bachcho, kabhi wo samay zindagi mein nahi aata aadmi ke jab samasyaen uski na ho. Aap kabhi bhi kisi ki life ko dekho, तो लाइफ हमेशा जब ऑसिलोस्कोप में देखते हो तो हमेशा जो है जो बॉल होता है पॉइंट वो उसमें स्पाइक्स आती है, हमेशा मूव करती है. दैट स्पाइक्स व्हिच यू सी ऑन द ऑसिलोस्कोप दैट इज बेसिकली एन इंडिकेशन दैट शोज दैट द लाइफ इज देयर. इफ दैट बॉल मूव्स स्ट्रेट ऑन द ऑसिलोस्कोप दैट मींस देयर इज नो लाइफ. सो डिस्टर्बेंसेस आर बाउंड टू कम, द सिचुएशंस आर गोइंग टू बी डिफरेंट एवरी टाइम, but you should be able to be handled. Now, how can we do that? See, the first thing is, we already know that a healthy mind is always in the healthy body. This is a very old saying. Aur isiliye main kehta hu ki sharir agar pusht hai to mind bhi pusht hoga, usi hisab se hoga. Ab dekhiye hota kya hai ki hum na to kaise खाना है, कितना खाना है, कब खाना है, कुछ कोई डिसिप्लिन ऑब्जर्व नहीं करते हैं. इसलिए कहीं ना कहीं से गाइडलाइंस तो इसके लिए होनी पड़ेंगी, और सबसे अच्छे अपने शास्त्र हैं जो बहुत हमको गाइड करते हैं. गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं, युक्ताहार विहार से युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त सुप्तावबोधस्य योगो भवति दुःखः. जो उपयुक्त आहार विहार और कर्म करने वाला व्यक्ति है उसी का योग सफल होता है. इसके मतलब हम प्रॉपर फीड जो चाहिए मुझको, बैलेंस डाइट जो आपको लेना हो वो आप लीजिए, उसमें हर कॉन्स्टिट्यूएंट जो जरूरी है बॉडी के लिए वो आपको मिलता रहे, और कितना लेना है वो उस हिसाब से कि जितनी आप एक्सरसाइज करते हैं उसको पाचन में डाइजेस्ट करने में आप सफल हो उसको, जिससे जो बॉडी में मिनिमम वेस्ट निकले और एब्जॉर्प्शन ऑफ इंग्रेडिएंट्स जो हैं, जो आपके जो जो पोषक तत्व हैं उनके एब्जॉर्प्शन बॉडी में अच्छा हो. अब माइंड को फर्दर काम करने के लिए बेसिकली एक्सरसाइज के अलावा आप योगा कर सकते हैं,
योगा में मेडिटेशन एक विशेष चीज है जो आपको माइंड को काम करने में, शांत करने में बहुत मदद करता है। और ये जो डिस्टर्बेंसेस बेसिकली माइंड में होते हैं, ये कहीं ना कहीं से ये होते हैं आदमी की इच्छाओं से, और इच्छाएं पूरी नहीं होती हैं, जो कामनाएं होती हैं तो वो उसके बिहेवियर में डिस्टर्बेंस ला देती हैं। तो आप थोड़ा सा ये है कि एम्बिशियस तो हर आदमी होता है, होना चाहिए भी, लेकिन उसको ओवर एम्बिशियस भी होना चाहिए। जितना क्षमताओं में हो उतना आप अभिलाषा रखें और उसको पाने की इच्छा रखें। अब छात्र होने के नाते बहुत आवश्यक है कि आप हमेशा कुछ ना कुछ रोज लर्न करते रहें। आपका जो बुद्धि है, जो इंटेलेक्ट है, ये आइडियल तो रहने वाली नहीं है, इसलिए आप जो है हमेशा कुछ ना कुछ ऐड करते रहें, जिससे कि बढ़ती एज के साथ साथ जो आपकी इंटेलिजेंस है उसका भी क्वेश्चन ठीक ठाक बना रहे, आईक्यू आपका, क्योंकि आप पढ़ेंगे, आप ऐड करेंगे हमेशा कुछ ना कुछ, तो वो हमेशा मेंटेन रहेगा। तीसरा ये है कि आप कभी भी देखिए जो पावर है पॉजिटिव थिंकिंग का, इसको कभी भी हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते। क्यों? कि ये हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग जो होती है, ये हम लोगों को ये गाइड करती है इसके लिए जो सिचुएशन है उससे हम कैसे बाहर आए। और ये जिंदगी केवल दो चीजें हैं जो अल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं कि सर्कमस्टांसेस में आपको, और जो आप चॉइसेस उसमें मेक करते हैं कि क्या विकल्प थे और क्या चुना आपने, ये उन पर बहुत कुछ निर्भर करता है। दूसरी बात यह है कि जीवन में अधिकतर कई बार आपको समझौते करने पड़ते हैं। आप कुछ करने की बात कर रहे हैं, कुछ अचीव करने की बात कर रहे हैं, कुछ हो पाया कुछ नहीं हो पाया, कुछ चाहा था दूसरा कुछ मिला। तो एक बात हमेशा जिंदगी में याद रखिए कि कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कहीं जमीन तो कहीं आसमान नहीं मिलता। आप ये हमेशा याद रखिए, इन टोटलिटी यू कैन नॉट गेट ऑल द थिंग्स दैट यू वांट, इट विल ऑलवेज बी समथिंग शॉर्ट दैट यू नॉट हैव, एंड यू शुड बी सैटिस्फाइड विद दैट बिकॉज इट इज समबडी एल्सेस जॉब टू गिव यू एंड ही इज डूइंग दैट। तो बेसिकली अब आप देखिए कि जो लोग सक्सेसफुल रहे हैं वो लोग रहे हैं जिन्होंने हमेशा जिंदगी में पॉजिटिव चॉइसेस करी हैं और उनको करके उन्होंने अपना डिसीजन लिया है और वो सफल हुए हैं। जो नेगेटिव चॉइसेस जिनकी रही जिंदगी में वो कहीं ना कहीं से फेल्योर हैं, लेकिन फेल्योर भी कुछ सिखाता है। जो लोग सफल रहे हैं आप ये कभी मत सोचिए कि उन्होंने कभी गलतियां नहीं की। गलतियां हर आदमी करता है, टू अर इज ह्यूमन एंड टू फॉरगिव डिवाइन। तो गलती करना आदमी का काम है, क्षमा देना ईश्वर का काम है। हम गलती करें लेकिन बुद्धिमानी हमारी यही है कि हम कभी दोबारा गलती वो ना करें जो हम एक बार कर चुके हैं। वी शुड नॉट रिपीट द मिस्टेक अगेन विच हैव कमिटेड वॉन्स। एक बार जिंदगी में जो गलती हो गई वो हो गई, आप याद रखें, दोबारा उस गलती को आप ना दोहराएं तो आप सफलता की ओर बढ़ते जाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। अब जो दूसरी पोर्शन है इस आज के उसका वेबिनार का, इमोशनल वेलबींग। तो देखिए इमोशनल वेलबींग में आपका जो एक आजकल तीसरी बात शुरू हो गई है, आप लोगों ने सोचा होगा, पढ़ा होगा, देखा होगा, इमोशनल कोशेंट की बात करते हैं। आप इमोशनली स्ट्रांग होना चाहिए आपको, दैट मीन्स क्षणे रुष्टा तुष्टा रुष्टा क्षणे क्षणे, ये नहीं कि अभी क्षण में आप गुस्सा हो गए, क्षण में आप प्रसन्न हो गए, खुश हो गए, ये स्वभाव नहीं होना चाहिए। आपको इमोशनली बहुत बैलेंस, बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। और इसके लिए होता ये है कि आप में जो आप की अंडरस्टैंडिंग है, एक खुद आपकी है और दूसरा जिससे आप डील करते हैं,
उसकी अंडरस्टैंडिंग है। तो कहीं ना कहीं से आप दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन को बिठाने की बात करिए आप हमेशा, तो उससे क्या होगा कि आप इमोशनली जब दूसरे को अंडरस्टैंड करेंगे तो डिस्टर्बेंसेस मिनिमम होंगे, तो आप एडजस्टमेंट्स लाइफ में कर पाएंगे। और जब एडजस्टमेंट्स करेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट्स हमेशा हल नहीं होंगे, खत्म होंगे। आपके दिल में दूसरों के लिए टॉलरेंस होगी, आप दूसरे की सहनशीलता बढ़ेगी, दूसरों के लिए एकोमोडेशन बढ़ेगा, आपकी शेयरिंग, आपकी केयरिंग, जो ये क्वालिटीज होना चाहिए आपके अंदर, ये अपने आप ही इम्प्रूव करते जाएंगे। लेकिन होंगी तब जब आप इमोशनली स्ट्रांग होने की कोशिश करेंगे, आप खुद अपनी समझ से दूसरे की समझ को समझने की कोशिश करके आप साथ चलने की बात करेंगे, तो ही आप इमोशनली हमेशा अच्छे रहेंगे और एक दृढ़ता से आगे बढ़ेंगे। नाउ दूसरी बात यह है कि कोई भी विचार या कोई भी व्यक्ति आपको डिस्टर्ब ना करने पाए, इतनी क्षमता आपके अंदर होना चाहिए। आपको धीरे धीरे अभ्यास करके, प्रैक्टिस करके यह प्रयास करना है कि कोई भी व्यक्ति कितना भी प्रोवोक करे आपको डिस्टर्ब ना कर पाए, इतने आप इमोशनली स्ट्रांग हो। कोई भी आपका थॉट दिमाग में आता है नेगेटिव, आप तुरंत उसको हटाइए। अभी मैं क्वेश्चन आंसर सेशन में सुन रहा था कि वो कह रहे थे कि नंबर्स ये बढ़ते जा रहे हैं, क्या हमारा ये फेलियर है? ये देखिए, इन्फेक्शन जितने भी डिजीज होती हैं ये एक्सपोनेंशियली ग्रो करती हैं, और ये ग्रो करती जाती है और फिर कर्व फ्लैटन करता है, फिर नीचे आता है। नाउ यू डू नॉट नो एट व्हाट फेज यू आर नाउ, इट ऑल डिपेंड्स द डेटा हु आर पीपल हु आर एनालाइजिंग, दे वुड बी ओनली एबल टू टेल whether the curve, this curve has flattened or is still rising. Now, daily numbers that they are coming, you can always make certain conclusions. आप आराम से कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं, इसमें कहने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन ये भी आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। इट इज none of your business. You got to go ahead with what precautions you have to take under the conditions and how best you can maintain your health and the health of your people and your society and your family. So basically, no thought and nobody should be able to disturb you. And the last thing that I would add is about, you know, आजकल एक और emotional quotient के साथ साथ spirituality quotient और जुड़ गया है। SQ की भी लोग बात करने लगे हैं। और SQ basically, it is just doing whatever you do. It should be seen in a larger perspective. और perspective change कैसे होता, ये मैं आपको कुछ एक example देता हूँ। जैसे सपोज करिए कि आप बीटेक करने के बाद में आप एक एंटरप्रेन्योर हो जाते हैं, आप फैक्ट्री लगाते हैं, तो आपका जो मोटो है वो अपने लिए पैसा बनाना नहीं होना चाहिए। योर मोटो शुड बी दैट वी आर गिविंग एम्प्लॉयमेंट, वी आर गिविंग प्रोडक्शन, we are adding to the GDP of the nation. So when you take things in the larger perspective, basically, that is where the spirituality comes into picture. Now, second example I would take, say some building is being made and it is nothing but maybe a church or maybe a temple or whatever you call any spiritual, you know, place. Now, हो सकता है कि वो मस्जिद बन रही हो, चर्च बन रहा हो, मंदिर बन रहा हो, कुछ भी। आप जानते हो कि हर उस वक्त आपने को कुछ जरूरत पड़ती है, ईंटें, पत्थर, गारा, जो बिल्डिंग मटेरियल है उसकी। नाउ आपने कई बार देखा होगा कि कुछ लोग गिट्टी फोड़नी पड़ती है उन लोगों को। एक छोटी सी बात है, एक आदमी जा रहा था तो वो होता ये है कि आदमी को क्यूबिक फिट के हिसाब से पेमेंट होती है। मिट्टी फोड़ने वाले 3-4-5 लोग बैठे हुए थे, उसने पूछा भाई क्या कर रहे हो? कहने क्या कर रहे हैं, जहाँ भगवान ने पैदा किया खाना घर में कुछ है नहीं, सिर्फ पत्थर में सिर बार है। दूसरा बोला, कहने लगे देखो क्या हालत हम लोगों की हो गई है, दिन भर इतना करते हैं ये शरीर से, अब मिलता से शाम को जो 200 रुपये मिल जाता है हमको। तीसरे के पास पहुंचे, वो कहता कि मैं एक चर्च, एक मंदिर या एक मस्जिद बनाने का प्रयास कर रहा हूँ, मैं उसमें अपना योगदान दूंगा
और जब यह बन के खड़ी होगी तो इसके अंदर सैकड़ों लोग आएंगे अपनी आस्था को व्यक्त करने, खुश होंगे और कहीं ना कहीं तो उसमें मेरा भी इसमें योगदान रहेगा, ये मुझे खुशी है इस बात की। यही काम वही कर रहा है आदमी, एक पर्सपेक्टिव बदल रहा है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मैंने एक टेलीविजन पर यू नो CNBC आवाज एक ऐसा बिजनेस चैनल है जिसके ऊपर कई बार इंटरव्यूज आते हैं। एक बार एक लेडी एंटरप्रेन्योर थी, एंटरप्रेन्योर तो नहीं कहेंगे, लीगेसी में उसको एमडीशिप मिली थी उस ऑर्गेनाइजेशन की। उसके फादर ऑलरेडी एक मैनेजिंग डायरेक्टर थे उस ऑर्गेनाइजेशन के, एंड ही एक्चुअली वॉज ऑन द डेथ बेड। देन ही कॉल्ड एंड इन्वाइटेड यू नो दैट गर्ल एंड सेड कि ये देखो ऐसा ऐसा है, एंड ही सेड समथिंग टू हर एंड एडवाइस। तो वो लेडी जो है उनके डेथ के बाद में एक साल भर के बाद एक इंटरव्यूअर आया, तो वो CNBC आवाज पर उनसे एक इंटरव्यू ले रहा था मैम मुझे कि मैडम इन योर ऑर्गेनाइजेशन सो मेनी पीपल दे वर्क, व्हाट बेसिकली मेक्स यू गोइंग, व्हाट इज दैट मेक्स यू गोइंग। दी लेडी यू नो सेड दैट व्हेन माय फादर वाज ऑन द डेथ बेड ही जस्ट गिव मी ओनली वन मैसेज, एंड द मैसेज वाज व्हेनेवर यू टेक एनी डिसीजन, take a decision that you are not the lone person to be affected. The lives and the families of 2,000 employees who are associated with your organization, their life is going to be affected by your decision. And this is what is basically that keeps me going. So see the driving force behind. If you talk in terms of larger perspective, अगर आप लोगों के हित की बात करेंगे, उनके परिवार के भले की बात करेंगे, तो आपकी कंपनी का कभी नुकसान तो ऊपर वाला होने ही नहीं देगा, क्योंकि आपकी कंपनी जुड़ी है उतने लोगों के भाग्य से। जब उनके भाग्य में पैसा बदा हुआ है तो नुकसान कैसे आपको होगा। आप इस पर्सपेक्टिव में सोचिए और इमोशनली लोगों से कनेक्ट कीजिए, अटैच कीजिए। मैं समझता हूँ इन सब चीज़ों से अगर थोड़ा आप लेकर से आगे बढ़ेंगे अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए तो सफल होंगे, और कहीं भी कोई बाधाएं होंगी वो अपने आप ये कायनात, ये सृष्टि, ये यूनिवर्स जो है, इट विल ऑटोमेटिकली टेक केयर एंड यू विल फाइंड कि आपके ऑब्स्ट्रक्शंस अपने रास्ते के अपने आप हटने लग जाएंगे। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपना वक्तव्य समाप्त करता हूं, क्योंकि केवल माइंड की वेल बीइंग और इमोशनल वेल बीइंग की बात थी। मैं समझता हूं कि यदि मैं कुछ आपको इस दिशा में कुछ दे पाया, बस इतना ही पर्याप्त है। सभी से बिल्कुल धन्यवाद आप सब लोगों को जिन्होंने मुझे पेशेंस के सुना, धन्यवाद। ऑर्गेनाइजर्स को एक बार फिर जय भारत, जय हिंद। थैंक यू वेरी मच सर। आपने बताया कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, पर जितनी बातें आपने बताई है, जितने टिप्स आपने दिए हैं, मुझे लगता है कि अगर स्टूडेंट्स अगर वो सब फॉलो करें तो शायद वो एक दिन मुकम्मल जहां भी पा लेंगे।